दोस्तों, ये स्टोरी एक पू नाम के एक पेड़ा की है जो एक बड़े शहर की चमचमाती सड़कों पर रहता था। उसके पास ना अच्छे कपड़े थे ना पैसे। हमेशा लोग उसकी कपड़े का और गरीबी का मजाक उड़ाते थे। लेकिन पू के सपने बड़े थे। वो कुछ करके दिखाना चाहता था। इसलिए वो दिन में छोटे छोटे काम करता और रात में सड़कों की लाइट में पढ़ाई। कई बार वो अपने सपने पूरा करने के लिए भूखा सोया, कई बार थक कर गिरा, पर हार नहीं मानी। कुछ टाइम बाद पू की मेहनत ने कमाल कर दिया और वो कुछ साल बाद वही पू एक बड़ी